हेलो व्यूअर्स, हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट। आई एम गोइंग टू शो यू एक्यूप्रेशर पॉइंट्स फॉर कफ एंड कोल्ड। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ से हम जेंटली प्रेशर देंगे 10 टाइम्स क्लॉकवाइज, 10 टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज, दोनों हाथ। नंबर 2, दूसरा पॉइंट है यहाँ पे सेम ऐसे ही हम थंब से क्लॉकवाइज 10 टाइम्स एंड एंटी क्लॉकवाइज 10 टाइम्स प्रेशर देंगे। हर ख्याल से जेंटली मसाज करेंगे। नंबर 3 पे आता है, यहाँ पे ये पॉइंट है, इट इज लोकेटेड हियर। वहां पे भी हम थंब से क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज 10 टाइम्स एक्यूप्रेशर देंगे। एक बार फिर से हम रिपीट करते हैं। नंबर 1 यहाँ पे, नंबर 2 यहाँ पे, नंबर 3 यहाँ पे। ओके, so if you have cough and cold, please practice daily and get rid of cough and cold. See you next time. Till then, bye bye.